हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम आए हैं यार, इसमें ना बम्पर में पीछे बैक में मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके की आवाज़ आ रही होगी आपको। एक रेटलिंग साउंड जनरेट हो रहा है। तो अभी महिंद्रा शोरूम आए हैं, देखते हैं फिर कैसे क्या होगा, कैसे रिमूव होती है। भाई कह रहे हैं कि कोई बोल्ट है वो ढीला हो रखा है, तो लेट्स सी। लाइट होती है ना, तो ऐसे बोर्ड यहाँ से खुलते हैं। और क्या इशू आता है उसके लिए ना ना वन मैं तुम्हारी ना ले रहा यार, मैं सिर्फ इसकी ले रहा हूँ ना। मेरे भाई ना देख लेना कुछ। अच्छा, अगर ये पीछे मुझे ये लाइट लगवानी हो, ये वाली यहाँ, ये कैसे होगी? तो यार वो कुछ नहीं इसमें निकला, जो एक दो अंदर के जो कुछ बोल्ट थे ना वो टाइट हुए हैं, थोड़े से लूज थे। तो नई गाड़ी में अक्सर हो जाता है ये, तो इसलिए 500 किलोमीटर पे 1000 किलोमीटर पे एक बार सर्विस करानी पड़ती है वो बोल्ट टाइट कराने के लिए। और दोबारा से जैसी थी वैसी होने लगी यार। लेकिन जब नई गाड़ी खुलती है आप लोगों को पता है, बड़ा दर्द सा होता है। अभी तो इसकी हालत कुछ ऐसी हो रखी है।